बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल वन पेपर जॉब्स में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वीडियो में जो पटवारी की जॉब्स आई हुई हैं फील्ड स्टाफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट में, उसके हवाले से आपको बताया जाएगा उसका सिलेबस और उसका टेस्ट कौन कौन से लिए जाएंगे। पटवारी की जॉब्स अंडर असिस्टेंट कमिश्नर हैं, यानी ये तहसील लेवल पे हैं। हर तहसील की अलग जॉब्स हैं, यानी हर तहसील का अलग मेरिट बनेगा और वही जो तहसील के कैंडिडेट होंगे वही अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा किसी और तहसील से किसी और तहसील में अप्लाई नहीं किया जा सकता और मेरिट भी तहसील लेवल पे बनेगा और सीट्स भी तहसील लेवल की हैं। ये पटवारी की जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में है, फील्ड स्टाफ BS9 स्केल। पटवारी की जॉब्स की एड्स तहसील वाइज हैं, यानी हर तहसील के अलग हैं और इसके हवाले से हमने एक वीडियो पहले अपने YouTube चैनल पर शेयर की थी। इसकी ऐड और इस पर अप्लाई कैसे करना है और लास्ट डेट के हवाले से भी आपसे इंफॉर्मेशन शेयर की थी। पटवारी के लिए सबसे पहले रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट के लिए यह है कि जिस तहसील में अप्लीकेंट्स ज़्यादा होंगे यानी कैंडिडेट ज़्यादा होंगे, उसमें शॉर्ट लिस्ट करने के लिए रिटन टेस्ट लिया जाएगा और कुछ में डायरेक्टली टाइपिंग टेस्ट के लिए भी बुलाया जाएगा जिसमें कैंडिडेट्स कम होंगे। टाइपिंग टेस्ट और जो प्रोफिशिएंसी टेस्ट है, ये दोनों टेस्ट कंपलसरी हैं, यानी ये दोनों टेस्ट होंगे और इनको पास करना भी कंपलसरी है। इसके अलावा आपकी सिलेक्शन नहीं होगी। टाइपिंग टेस्ट आपकी तहसील के असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में होगा और ये दोनों टेस्ट एक ही दिन लिए जाएंगे, पहले टाइपिंग टेस्ट और उसके बाद प्रोफिशिएंसी टेस्ट। रिटन टेस्ट जो पटवारी की जॉब के लिए लिया जाएगा उसमें यह है कि अगर कैंडिडेट्स ज़्यादा होंगे तो आपको शॉर्ट लिस्टिंग करने के लिए रिटन टेस्ट 100 MCQs का रिटन टेस्ट लिया जाएगा। 100 MCQs रिटन टेस्ट होगा इसका, यानी जनरल एबिलिटी पेपर होगा जिसमें जनरल नॉलेज के हवाले से 100 क्वेश्चन और डिपार्टमेंट रिलेटेड भी क्वेश्चंस होंगे। इस टेस्ट में डिपार्टमेंटल क्वेश्चंस भी कुछ होंगे और इनकी परसेंटेज, यानी डिपार्टमेंट और जनरल एबिलिटी टेस्ट कितने परसेंटेज होगा वो आपसे अभी शेयर किया जाएगा। इसके अलावा जो टाइपिंग टेस्ट है वो कंपलसरी है, यानी वो पास करना और होगा भी कंपलसरी और पास करना भी कंपलसरी होगा। टाइपिंग टेस्ट जो पटवारी की जॉब्स के लिए है उसमें सबसे पहले यह है कि 40 वर्ड्स पर मिनट टाइपिंग स्पीड आपकी टेस्टिंग के लिए होगी और ये टाइपिंग मास्टर पर मोस्टली लिया जाता है और ये तहसील लेवल पे 40 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश में आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। टोटल टाइम जो इस टेस्ट के लिए होगा 5 मिनट में आपने 40 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड से टाइपिंग करनी होगी। मोस्टली जो इसके लिए सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाता है वो टाइपिंग मास्टर ही है, जिसमें ऑटोमेटिक आपका 5 मिनट का टाइम लगा के आपको दिया जाता है। नेक्स्ट जो टाइपिंग के साथ प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है उसको उर्दू में माइक्रोसॉफ्ट यानी कंप्यूटर की काबिलियत का टेस्ट कहा जाता है। इस जॉब की ऐड क्योंकि उर्दू में है तो उसमें भी काबिलियत का टेस्ट होगा। माइक्रोसॉफ्ट MS ऑफिस काबिलियत टेस्ट लिखा होगा, MS ऑफिस प्रोफिशिएंसी टेस्ट। इस टेस्ट में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में आपका टेस्ट लिया जाएगा और आपसे पेजेस बनवाए जाएंगे तीनों के, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के, यानी आपने तीनों के फीचर्स यूज़ करने हैं और इस पे आपका टेस्ट लिया जाएगा। आपको बताया जाएगा कि आपने ये चीज़ें बनानी हैं। MS ऑफिस काबिलियत टेस्ट जिसको MS ऑफिस प्रोफिशिएंसी टेस्ट कहा जाता है, तीनों का माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, इन तीनों का जो पास पेपर या कह लें सैम्पल पेपर हमने पहले अपने YouTube चैनल पर शेयर किए हुए हैं। तीनों के अलग अलग पास पेपर या सैम्पल पेपर प्रोफिशिएंसी टेस्ट के। टाइपिंग टेस्ट और जो प्रोफिशिएंसी टेस्ट है, काबिलियत का टेस्ट, ये दोनों कंपलसरी हैं और ये लाजमी लिए जाएंगे। इसके अलावा जो रिटन टेस्ट है वो अप्लीकेंट्स पे बेस करता है। अगर अप्लीकेंट्स किसी तहसील के ज़्यादा होंगे तो उनका रिटन टेस्ट लेके उनको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, फिर उनका टाइपिंग टेस्ट और प्रोफिशिएंसी टेस्ट लिया जाएगा। रिटन टेस्ट जो लिया जाएगा 100 MCQs का, उसकी परसेंटेज 100 MCQs में से 10 MCQs पाक स्टडी के यानी 10%, 10 क्वेश्चन इस्लामियात
कंप्यूटर साइंस के भी 10 क्वेश्चन और इंग्लिश के भी 10 क्वेश्चन होंगे। इसके अलावा 10 क्वेश्चन जनरल नॉलेज के होंगे, 10 क्वेश्चंस उर्दू में से होंगे और 10 क्वेश्चंस करंट अफेयर यानी जो पाकिस्तान के करंट अफेयर्स चल रहे होंगे उसके हवाले से 10 क्वेश्चंस होंगे। और डिपार्टमेंट रिलेटेड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है इस टेस्ट का, 30% क्वेश्चंस 30 क्वेश्चंस डिपार्टमेंट रिलेटेड होंगे रेवेन्यू डिपार्टमेंट के। अगर किसी तहसील का रिटन टेस्ट लिया जाएगा अगर शॉर्ट लिस्ट करने के लिए कैंडिडेट्स को, तो उसके हवाले से ये 100 MCQs का पेपर होगा। नहीं तो अगर कैंडिडेट्स कम होंगे तो आपका डायरेक्टली टाइपिंग टेस्ट और प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, यानी आपको टाइपिंग और प्रोफिशिएंसी टेस्ट की कॉल आ जाएगी। इसके अलावा हमारे यूट्यूब चैनल पर पटवारी की जॉब्स पर अप्लाई कैसे करना है उसकी इन्फॉर्मेशन और तहसील वाइज सब तहसीलों की एड्स के हवाले से एक वीडियो शेयर की गई है। और मज़ीद भी जो पटवारी की जॉब्स के हवाले से इन्फॉर्मेशन होगी हमारे यूट्यूब चैनल पर मौजूद होगी। अगर आप चाहें तो हमारा यूट्यूब चैनल वन पेपर जॉब्स विज़िट कर सकते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।